नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं 40,000 रुपीज़ की रेंज में बेस्ट पॉसिबल गेमिंग पीसी। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। तो फिर दोस्तों, जो हमारा आज का पीसी है ये उन लोगों के लिए है जो काफ़ी लिमिटेड बजट में 1080p गेमिंग एक्सपीरियंस करना चाहते हैं। जो ये हमारा बिल्ड रहेगा आज का, उसमें दोस्तों आप काफ़ी आराम से 1080p पर हाई टू वेरी हाई सेटिंग्स पर 40+ FPS का हर गेम आप खेल पाएंगे। तो फिर चलिए शुरू करते हैं हमारे CPU से। अब जो CPU मैंने चूज़ करा है वो है इंटेल की साइड से i3-6100। जो ये CPU है ये आपको लगभग 9,400 रुपीज़ का अमेजोन पर देखने को मिल जाता है। और दोस्तों ये इंटेल की साइड से स्काईलेक आर्किटेक्चर का CPU है। अब पहले दोस्तों हम इस CPU की स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। जो ये CPU है इसमें आपको 2 कोर्स मिलते हैं और 4 थ्रेड्स मिलते हैं। मतलब कि दोस्तों इसमें आपको हाइपर थ्रेडिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसके दोनों कोर्स बेस क्लॉक हैं 3.7 GHz पर। और दोस्तों ये काफ़ी पावर एफिशिएंट CPU है। इसकी मैक्स स्पीड भी जाती है सिर्फ 51 वॉट्स तक। तो फिर जो हमारा मेन क्वेश्चन है वो है कि क्या ये CPU गेमिंग के लिए काफ़ी है। और अगर मैं एक वर्ड में आंसर देना चाहूँ तो फिर उसका आंसर रहेगा नहीं। क्योंकि दोस्तों एट प्रेजेंट अगर आपको काफ़ी अच्छी तरह से गेम्स खेलने हैं बिना किसी CPU बॉटलनेक के, तो फिर आपके CPU को लगभग 4 फिजिकल कोर्स होने चाहिए। और अगर हम इस CPU की बात करें तो फिर आपको इसमें सिर्फ 2 फिजिकल कोर्स देखने को मिलते हैं और फिर आपको इसमें बाकी हाइपर थ्रेडिंग का सपोर्ट मिल जाता है। और दोस्तों जो ये CPU है मतलब कि ये काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल गेमिंग के लिए, मतलब 144 हर्ट्ज या फिर 144 FPS गेमिंग के लिए सही नहीं रहेगा। ऐसे में आपको कोई और CPU खरीदना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों जैसे कि मैंने शुरुआत में ही कहा था, ये बिल्ड उन लोगों के लिए है जो काफ़ी लिमिटेड बजट में काफ़ी ज़्यादा अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस चाहते हैं। और उन लोगों के लिए बिल्ड काफ़ी अच्छी रहेगी और ये CPU उसमें बिल्कुल सही रहेगा। अगर बात करें लाइव स्ट्रीमिंग की और एडिटिंग के बारे में तो फिर दोस्तों लाइव स्ट्रीमिंग के लिए मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी आप ये वाला CPU खरीदें। हालांकि दोस्तों एडिटिंग के मामले में काफ़ी एक मॉडरेट CPU है। आप इस पर फोटोशॉप और प्रीमियर प्रो काफ़ी आराम से चला पाएंगे। अब मूव करते हैं हमारे अगले प्रोडक्ट की ओर, जो कि है मदरबोर्ड। और दोस्तों जो मदरबोर्ड मैंने चूज़ करा है वो है MSI की साइड से H110M Pro VD मदरबोर्ड। जो ये मदरबोर्ड है आपको लगभग 5,000 रुपीज़ का अमेजोन पर देखने को मिल जाता है। अब पहले हम इसकी भी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। जो ये मदरबोर्ड है ये LGA 1151 सॉकेट टाइप का है और आप इसमें एक मैक्स i7 तक इंस्टॉल कर सकते हैं। अब बात करें मेमोरी स्लॉट्स की तो फिर दोस्तों इसमें आपको ड्यूअल मेमोरी चैनल देखने को मिल जाता है और आप इसकी मैक्सिमम रैम ले सकते हैं 32 GB तक। मतलब कि दोस्तों आप एक रैम स्लॉट में मैक्सिमम 16 GB रैम इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको इसमें कोई भी क्रॉस फायर या फिर SLI का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है और आपको इसमें 4 SATA 3 केबल्स देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों मतलब आप इसमें 4 SSDs इंस्टॉल कर सकते हैं। अब बात करें USB पोर्ट्स की तो फिर आपको इसमें मिल जाते हैं टोटल 4 USB 3.1 पोर्ट्स और 4 USB 2.0 पोर्ट्स। अब इसमें आपको कोई भी HDMI पोर्ट देखने को नहीं मिलता है और आपको इसमें एक DVI पोर्ट देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों जो इसमें काफ़ी ज़्यादा डाउट आता है वो है कि MSI Pro VH और MSI Pro VD मदरबोर्ड में क्या फ़र्क है। आपको इसमें टोटल लगभग 200 रुपीज़ का फ़र्क देखने को मिलता है। और दोस्तों इस प्राइस गैप के बीच में जो मेन डिफरेंस है वो है कि आपको MSI Pro VH मदरबोर्ड में HDMI पोर्ट देखने को मिल जाता है और जो MSI Pro VD है उसमें आपको सिर्फ एक DVI पोर्ट देखने को मिलेगा। तो फिर इस बिल्ड में कोई भी रीज़न नहीं था कि मैं MSI Pro VH मदरबोर्ड चूज़ करूं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमें कोई भी HDMI पोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि मैंने इसमें ग्राफिक कार्ड भी इंक्लूड करा है और आप अपने ग्राफिक कार्ड के HDMI पोर्ट से अपने मॉनिटर को कनेक्ट कर पाएंगे। तो फिर दोस्तों मुझे लगता नहीं है कि जो ये मदरबोर्ड है ये कोई भी रीज़न मिस करता है कि मैं इसे चूज़ ना करूँ। इसमें आपको लगभग सारे के सारे पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं और दोस्तों ये 5,000 रुपीज़ तक की रेंज में काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड रहेगा। तो फिर चलिए मूव करते हैं हमारे अगले कंपोनेंट की साइड, जो कि है ग्राफिक कार्ड। और ग्राफिक कार्ड के लिए मैंने चूज़ करा है Zotac की साइड से GTX 1050 Ti मिनी। अब दोस्तों जो ये वाला ग्राफिक कार्ड है 4GB VRAM वाला वर्जन है और ये आपको लगभग 14,000 रुपीज़ का अमेजोन पर देखने को मिल जाता है। अब पहले इस ग्राफिक कार्ड की स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। जो ये ग्राफिक कार्ड है इसमें आपको 768 CUDA कोर्स देखने को मिल जाते हैं और दोस्तों इसमें आपको 4GB की GDDR5 मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। जो इसका बेस क्लॉक है वो है 1303 MHz का और इसका बूस्ट क्लॉक ले सकते हैं 1417 MHz तक। अगर आप इस ग्राफिक कार्ड को ओवरक्लॉक करते हैं तो फिर आप काफ़ी आसानी से 1500 MHz तक हिट कर पाएंगे और ये आपको आपके गेम्स में लगभग 5 to 6 FPS का बूस्ट दे देगा। यहाँ पर दोस्तों आपको एक HDMI पोर्ट भी देखने को मिल जाता है, एक DVI पोर्ट और एक डिस्प्ले पोर्ट भी देखने को मिल जाता है। मतलब कि यहाँ पर आप ट्रिपल डिस्प्ले सेटअप के साथ जा सकते हैं। ये तो दोस्तों काफ़ी साफ बात है कि आप 3 मॉडल्स पर गेमिंग तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर आप सिर्फ वेब ब्राउजिंग करते हैं तो फिर आप यहाँ पर ट्रिपल मॉडल सेटअप के साथ भी जा सकते हैं।
जिसकी रिकमेंडेड पावर सप्लाई है वो है 300 वाट्स और जिसकी पावर कंजप्शन है वो है 75 वाट्स। मतलब कि दोस्तों यहाँ पर इस बिल्ड के लिए हमें लगभग 400 वाट का पावर सप्लाई चाहिए होगा। 400 वाट का पावर सप्लाई इस बिल्ड के लिए सही रहेगा। अब बात कर लेते हैं डायरेक्टिक्स की। तो फिर दोस्तों ये डायरेक्टिक्स 12 सपोर्ट करता है और ये OpenGL 4.5 भी सपोर्ट करता है। अब बात करें रियल वर्ल्ड गेमिंग परफॉर्मेंस के बारे में, तो फिर ये ग्राफिक कार्ड काफ़ी आसानी से सारे के सारे गेम्स को हाई टू वेरी हाई सेटिंग्स पर 40+ FPS के साथ काफ़ी आसानी से चला सकता है। लेकिन दोस्तों कुछ गेम जैसे कि माफिया 3 में आपको थोड़ा लिमिटेड रहना पड़ेगा सिर्फ हाई सेटिंग्स पर, क्योंकि दोस्तों अगर आप वेरी हाई सेटिंग्स पर जंप करते हैं तो फिर आपको अनप्लेबल FPS देखने को मिल सकती है। हालांकि दोस्तों ये ग्राफिक कार्ड इस बिल्ड के लिए एकदम सही रहेगा। ये 14,000 तक की रेंज में बेस्ट ग्राफिक कार्ड है। लेकिन दोस्तों अगर आप कोई ऑल्टरनेटिव साइट जैसे कि AMD कंप्यूटर्स चेक करें, वहाँ पर आपको 13,000 का देखने को मिल सकता है। अब बस मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि वीडियो के एंड में आपको इस ग्राफिक कार्ड के बेंचमार्क्स देखने को मिल जाएंगे। अगर आप इस ग्राफिक कार्ड के बेंचमार्क्स में इंटरेस्टेड हैं तो फिर आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो फिर दोस्तों अब जंप करते हैं हमारे अगले कंपोनेंट की साइड जो कि है रैम। और दोस्तों रैम के लिए मैंने यहाँ पर चूज करी है किंगसन की साइड से हाइपर फ्यूरी X। ये एक सिंगल मॉड्यूल है 8 GB का जो कि क्लॉक्ड है 2133 मेगाहर्ट्ज पर। अब दोस्तों यहाँ पर यही बेहतर रहेगा कि हम एक सीधा 8 GB की स्टिक खरीद लें या फिर एक सीधा 16 GB की स्टिक खरीद लें, क्योंकि जो हमारा मदरबोर्ड है आपको इसमें सिर्फ 2 रैम स्लॉट देखने को मिलेंगे जो कि मैक्सिमम 16 GB रैम सपोर्ट करते हैं। तो फिर अगर आप 2 4 GB की स्टिक खरीद लेते हैं तो फिर दोस्तों आपको फ्यूचर में एक 4 GB की स्टिक अपने सिस्टम से हटानी पड़ेगी और आपको एक 16 GB की स्टिक या फिर 8 GB की स्टिक खरीदनी पड़ेगी। तो फिर दोस्तों जो यहाँ पर मैंने रैम चूज़ करी है ये आपको लगभग 4,000 रुपीज़ के अमेजोन पर देखने को मिल जाती है। और दोस्तों एट प्रेजेंट 8 GB रैम काफ़ी है, आपको ज़रूरत नहीं है 16 GB रैम की साइड जंप करने के लिए, वो भी ऐसे सिस्टम के लिए। इस सिस्टम के लिए दोस्तों 8 GB रैम एकदम सही रहेगी, आपको ज़रूरत नहीं है 16 GB रैम खरीदने की। अब दोस्तों 8 GB रैम पर लगभग सारे के सारे गेम्स 90 to 95% गेम्स बिल्कुल सही काम करते हैं बिना किसी शटर के। तो फिर दोस्तों यहाँ पर कोई भी ज़्यादा इतना बड़ा मैटर नहीं है कि हम यहाँ पर बहुत बड़ा डिस्कशन करें 16 GB या फिर 8 GB रैम के बीच में। अगर आप चाहते हैं तो फिर दोस्तों आप फ्यूचर में काफ़ी आसानी से एक और 8 GB की रैम स्टिक खरीद सकते हैं। हालांकि अभी रैम स्टिक के प्राइसेस भी काफ़ी ज़्यादा हाई चल रहे हैं, तो फिर दोस्तों मैं कहूँगा कि आप 8 GB रैम ही रखें क्योंकि दोस्तों 16 GB रैम इस सिस्टम के लिए भी ओवरकिल हो जाएगी। तो फिर अब मूव करते हैं हमारे अगले कंपोनेंट की साइड जो कि है पावर सप्लाई। और दोस्तों पावर सप्लाई के लिए मैंने यहाँ पर चूज़ करा है कॉर्सर की साइड से VS सीरीज़ का VS450। ये 450 वाट का पावर सप्लाई है और दोस्तों ये आपको लगभग 2,500 रुपीज़ का अमेजोन पर देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों हमारे इस PC बिल्ड के लिए तो 450 वाट का पावर सप्लाई काफ़ी है, आपको ज़रूरत नहीं है कि आप एक 550 या फिर एक 650 वाट का पावर सप्लाई खरीदें, क्योंकि दोस्तों 550 या फिर 650 वाट्स ओवरकिल हो जाएगा इस PC बिल्ड के लिए। लेकिन आपको लगता है कि आप फ्यूचर में काफ़ी जल्दी अपग्रेड करने वाले हैं तो फिर अभी आप एक 550 या फिर 650 वाट का पावर सप्लाई खरीद सकते हैं। लेकिन दोस्तों जो ये PC मैंने बनाया है अभी इसके लिए 450 वाट्स काफ़ी है। अगर आपको लगता है कि आप फ्यूचर में अपग्रेड कुछ नहीं करने वाले हैं तो फिर आप 450 वाट के पावर सप्लाई साथ ही स्टिक करें। अगर दोस्तों हम यहाँ पर कोई फुली मॉड्यूलर, सेमी मॉड्यूलर, कोई गोल्ड या फिर प्लेटिनम की एफिशिएंसी वाला पावर सप्लाई खरीदें तो फिर वो भी कोई सेंस नहीं बनाएगा, क्योंकि दोस्तों अगर हम 1/4 अपनी बिल्ड का प्राइस एक पावर सप्लाई पर स्पेंड कर दें तो फिर बिल्कुल भी सही नहीं रहेगा हमारे बिल्ड की परफॉर्मेंस के लिए। तो फिर दोस्तों यहाँ पर ये पावर सप्लाई हमारे लिए बिल्कुल सही रहेगा, आपको इससे ज़्यादा इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है किसी और पावर सप्लाई पर। तो फिर अब बात करते हैं हमारे अगले कंपोनेंट की साइड जो कि है हार्ड डिस्क। और दोस्तों इस बिल्ड में मैंने कोई भी SSD इंक्लूड नहीं करी, अगर आप चाहते हैं तो फिर आप फ्यूचर में SSD इंक्लूड कर सकते हैं। तो फिर यहाँ पर बात करते हैं हमारी हार्ड डिस्क के बारे में जो कि है WD की साइड से WD Caviar Blue। ये एक 1 TB की हार्ड डिस्क है, ये आपको लगभग 3,600 रुपीज़ के अमेजोन पर देखने को मिल जाती है। इसकी RPM 7,200 है। तो फिर दोस्तों आपको अपनी हार्ड डिस्क के बीच में कॉपिंग स्पीड भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों जो इसमें स्पेस है आपको लगभग 964 GB का फ्री स्पेस देखने को मिल जाएगा और इनिशियली 3-4 महीने के लिए वो आपके लिए काफ़ी होगा। अगर आप 3-4 महीने बाद अपग्रेड करेंगे तो फिर दोस्तों मैं कहूँगा कि आप एक हार्ड डिस्क से आप एक SSD ही खरीदना। अगर आप एक 120 या फिर 240 GB की SSD भी खरीद लेते हैं तो फिर दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस फील होगा स्पीड के मामले में, क्योंकि दोस्तों एक हार्ड डिस्क और SSD की स्पीड में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। एक SSD लगभग 5 to 6 टाइम फास्टर होती है एज कम्पेयर टू अ हार्ड डिस्क। तो फिर दोस्तों आप फ्यूचर में एक SSD ही खरीदना और आप एक हार्ड डिस्क बाद में खरीदना। तो फिर दोस्तों मूव करते हैं हमारे अगले कंपोनेंट की साइड जो कि है कैबिनेट। और जो कैबिनेट मैंने यहाँ पर चूज़ करा है वो है सर्कल की साइड से CC821। जो ये कैबिनेट है ये आपको लगभग 3,200 रुपीज़ का अमेजोन पर मिल जाता है। और दोस्तों जो ये कैबिनेट है इसमें आपको सामने की साइड मिल जाता है एक USB 3.0 पोर्ट, एक USB 2.0 पोर्ट्स और ऑडियो इन और ऑडियो आउट के जैक्स। इसमें आप टोटल 3 SSDs लगा सकते हैं, 3 हार्ड डिस्क लगा सकते हैं और 3 CD रोम्स भी लगा सकते हैं। अब दोस्तों बात करें इसके फैंस के बारे में तो फिर आप इसमें टोटल 5 फैंस लगा सकते हैं। इसमें 3 प्री इंस्टॉल्ड फैंस आपको रेड कलर के देखने को मिल जाते हैं। 2 फैंस दोस्तों आगे की साइड लगे हुए आते हैं और एक पीछे की साइड लगा हुआ आता है। अगर आप चाहते हैं तो आप 2 ऊपर की साइड फैंस लगा सकते हैं।
अब दोस्तों जो ये इस कैबिनेट मैंने चूज़ करा है ये कोई बेस्ट इन क्लास कैबिनेट नहीं है, तो फिर अगर आप इससे भी अच्छा कैबिनेट ढूंढ सकते हैं इसी प्राइस में, मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि दोस्तों आप थोड़ा और अच्छी तरह सर्च करें। और दोस्तों अमेज़ॉन पर कैबिनेट ढूंढना काफ़ी मुश्किल काम होता है, तो फिर दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप खुद थोड़ा सर्च करें, खुद एक काफ़ी अच्छा कैबिनेट ढूंढें, कोई ऑल्टरनेटिव साइट जैसे कि MD कंप्यूटर्स या फिर प्राइम ABGB, न्यू एग, इन सब पर आप सर्च करें और आप एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा एक और कैबिनेट ढूंढ पाएंगे। आप चाहते हैं तो फिर दोस्तों अपने किसी लोकल डीलर के पास जाकर भी कैबिनेट देख सकते हैं। तो फिर दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो फिर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ। तो फिर अब चलिए मैं चलता हूँ और आप इन बेंचमार्क्स को एंजॉय करें। धन्यवाद।